मैं डॉक्टर जेपी वर्मा, स्वामी जगतेश्वरानंद आप सभी का स्वागत करता हूं कल्पांत हीलिंग सेंटर एवं जगतेश्वर आनंद धाम में। यदि आप 21वीं सदी की चिकित्सा से जुड़कर बिना दवा और इंजेक्शन के स्वस्थ रहना चाहते हैं तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल बटन को दबाएं, जिससे आपको मेरे द्वारा दिए जाने वाले छोटे और रामबाण कारगर उपाय सबसे पहले जानने को मिलें। साथ ही उपाय पसंद आने पर और लाभ होने पर वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें, साथ ही शेयर भी करें, जिससे सभी इन उपायों को अपनाकर स्वास्थ्य लाभ उठा सकें। हमारे यहाँ सभी प्रकार के जोड़ों का दर्द, संधिवात, रक्तवात, अर्थराइटिस, गठिया, सर्वाइकल, साइटिका, स्लिप डिस्क, कमर व घुटने का दर्द, मधुमेह, ब्लड प्रेशर, मोटापा, कब्ज, डिप्रेशन, तनाव, सिरदर्द, अनिद्रा, चक्कर आना, भय, चिंता, क्रोध, दुख, मानसिक अबोध, नकारात्मकता, घबराहट, बेचैनी आदि शारीरिक व मानसिक रोगों का उपचार, प्राकृतिक चिकित्सा, घरेलू चिकित्सा, एक्यूप्रेशर चिकित्सा, योग चिकित्सा, ध्यान चिकित्सा, प्राणायाम चिकित्सा, रेकी हीलिंग चिकित्सा, स्पिरिचुअल हीलिंग चिकित्सा, आहार चिकित्सा आदि अन्य अनेक वैकल्पिक चिकित्साओं के द्वारा बिना किसी केमिकल युक्त औषधि व इंजेक्शन के किया जाता है। यदि आप भी मुझसे परामर्श लेना चाहते हैं तो मेरे नंबर पर संपर्क कर सकते हैं। आज मैं आपके लिए लाया हूँ हिचकी का उपचार। हिचकी जब तक सहज में होती है कभी एक आधी बार तो कहा जाता है कोई याद कर रहा है, लेकिन वही हिचकी जब लगातार चलती रहे तो एक ऐसी बीमारी का रूप ले लेती है कि आपकी हालत ख़राब कर देती है। तो इस हिचकी को ठीक करने के लिए आपको घरेलू उपाय जिससे हिचकी तुरंत ठीक हो जाएंगी, चाहे वह कितनी भी तीव्रता से क्यों ना आ रही हों। तो उसके लिए आपको थोड़ी सी सूजी लेनी है, 4 चम्मच सूजी और 4 चम्मच घी लेना है और उसको अच्छी तरह से भूनकर उसको आधा गिलास मट्ठा डालना है और मट्ठे का हलवा सा बना लेना है और उस हलवे को आपको पी लेना है। जैसे आप इसे पीते हैं तो आप देखेंगे आपकी हिचकी तुरंत बंद हो गई है।